सबसे पहले हमें ये समझना होगा कॉमन कफ कोल्ड में और एलर्जिक राइनाइटिस में अंतर क्या होता है। अगर हम इसे समझ जाते हैं तो हमारी बीमारी ऑलरेडी ठीक हो जाएगी। कैसे इसे समझना है, कॉमन कफ कोल्ड क्या है, एलर्जिक राइनाइटिस क्या है, और अगर आपको एलर्जी है किसी भी चीज़ से, जो आगे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, और उसका अगर परमानेंटली ठीक करना है, आपको अच्छा ट्रीटमेंट लेना है, आपको बार बार आपको परेशान नहीं होना है, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, तसल्ली से देखें और ध्यान से समझें कि इस वीडियो में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें मैं आप सभी के साथ में शेयर करूंगा जो अभी तक आपने किसी को नहीं बताई होगी, या फिर आपने जितने भी वीडियोस देखे हैं वो सारी देखने के बाद भी आपकी समस्या ठीक नहीं होगी। अगर आप इस वीडियो को थोड़ा सा समझ लें तो आपकी समस्या निश्चित ही ठीक होगी। पेशेंस रखें और पूरा वीडियो जरूर देखें। यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये चैनल और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब हम बात करते हैं कि दोनों में अंतर क्या है, यानी कॉमन कोल्ड में और आपका एलर्जिक राइनाइटिस में क्या अंतर है। तो देखिए, एलर्जिक राइनाइटिस किसके कारण हो रही है, एलर्जेंस की वजह से। अगर हम किसी एलर्जेंस के कांटेक्ट में, संपर्क में लगातार रहते हैं या बार बार हम उसके कांटेक्ट में, संपर्क में जाते हैं तो हमें प्रॉब्लम होगी, राइट। इसी तरीके से वहाँ पर कॉमन कफ कोल्ड में क्या प्रॉब्लम है, वहाँ पर या तो कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या फिर कोई वायरल इन्फेक्शन है। मोस्ट ऑफ केसेस में वायरल इन्फेक्शन की वजह से कॉमन कफ कोल्ड होता है, फ्लू होता है, राइट। पहला डिफ्रेंशिएशन यानी अंतर। दूसरा डिफ्रेंशिएशन क्या है, फीवर नहीं होगा। एलर्जिक राइनाइटिस में फीवर नहीं आएगा मरीज को, वहाँ पर पेशेंट को फीवर आ सकता है। यहाँ पर सिर दर्द पेशेंट को जब सीवियरिटी ज़्यादा होगी तब सिर दर्द होगा एलर्जिक राइनाइटिस में। और कॉमन कफ कोल्ड में मोस्ट ऑफ केसेस में क्या होता है, सिर में दर्द उनको रहता है, ठीक है। ये डिफ्रेंशिएशन होता है, मोस्ट कॉमन है। तो ये डिफरेंस हमें देखने को मिलेगा। दूसरा, एलर्जिक राइनाइटिस में बॉडी एक नहीं होगा, यानी कि शरीर में दर्द बहुत कम देखने को मिलेगा, लेकिन कॉमन कफ कोल्ड में शरीर में दर्द आपको टूटन, थकान जैसी समस्या देखने को मिलेगी। ये कॉमन कफ कोल्ड और एलर्जिक राइनाइटिस के अंदर छोटे छोटे डिफरेंसेस हैं जिन्हें हम समझ करके आसानी से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि हमें कौन सी दवाई लेनी चाहिए। अब ट्रीटमेंट की बात करते हैं कि ट्रीटमेंट हमें क्या लेना चाहिए और क्या बेस्ट ट्रीटमेंट आपके लिए हो सकता है। मैं यहाँ पर जो पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब करते हैं हम लोग, बहुत ही कमाल के रिजल्ट्स उस मेडिसिन के मिले हैं। सबसे पहली है एलर एड, इसके बाद हम समझेंगे एक मदर टिंचर का कॉम्बिनेशन, और उसके बाद में एक पर्टिकुलर मेडिसिन बताऊंगा जो आपकी एलर्जी को पूरी तरीके से ख़त्म करने में हेल्प करेगी, एलर्जी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। सबसे पहला ये एलर एड, देखिए ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, ये रिजल्ट के बेसिस पर मैं आप सभी को बता रहा हूँ। कोई भी प्रमोशन वीडियो नहीं है, जहाँ आप इसे ले सकते हैं जहाँ से वहाँ से लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कोई प्रमोशनल वीडियोस नहीं है और मैं किसी को प्रमोट भी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। ये केवल जो हमें रिजल्ट्स मिलते हैं पेशेंट को जब हम देते हैं तो उसके रिजल्ट्स के बेसिस पर मैं आप सभी के साथ में शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि आप मेरी फैमिली हैं। मेरी फैमिली के मेम्बर्स को अगर कोई समस्या होगी तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। आप मेरी सबसे बड़ी फैमिली है, मेरी जैसे घर की फैमिली वैसे आप, तो आपको परेशानी होगी तो मुझे भी दिक्कत होगी ना, इसलिए मैं आप सभी को ये शेयर कर रहा हूँ। एलर एड मोस्ट केसेस में, मोस्ट ऑफ द केसेस इससे ठीक हो चुके हैं। एलर एड यानी कि इसकी 2 टैबलेट्स, सुबह 2 टैबलेट्स, दोपहर 2 टैबलेट्स, शाम को आप नॉर्मली चूस सकते हैं। जैसे हम च्युइंग करते हैं ना, च्युइंग नहीं करना है, चूसते हैं जो टैबलेट को, ठीक है ना। तो चूसना है आपको 2 टैबलेट सुबह, 2 टैबलेट दोपहर, 2 टैबलेट शाम को, राइट। अगर किसी को ज़्यादा दिक्कत है तो वो 1 टैबलेट भी ले सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। ये डोज जो मैं आपको बता रहा हूँ 20 साल से ऊपर के लिए है, और 20 साल से जो नीचे हैं, 10 से 20 की उम्र के हैं, उनके लिए केवल 1 टैबलेट सुबह, 1 टैबलेट शाम को है, ठीक है। 10 से नीचे हैं उनको थोड़ा सा एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही मेडिसिन लेना चाहिए। तो एलर एड ये आपको करीबन लेनी है 1-2 महीने तक, ठीक है। 2 टैबलेट सुबह, 2 टैबलेट दोपहर, 2 टैबलेट शाम को, ठीक है। ये आपको लेनी है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। नाक से पानी आना, छींके आना,
गले में थोड़ा बहुत दर्द होना, सॉर थ्रोट की समस्या होना, या आपको आँखों में पानी आना, आँखों में जलन होना, आँखें लाल हो जाना, रेडनेस हो जाना, ये ठीक है। और आपने देखा होगा एलर्जिक राइनाइटिस अगर हम इसे ट्रीट नहीं करेंगे तो ये नेज़ल पॉलिप और साइनसाइटिस में भी थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। इसकी वजह से साइनसाइटिस या नेज़ल पॉलिप भी हमें हो सकता है, इसलिए एलर्जिक राइनाइटिस को ट्रीट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो एलर एड हमने समझा, इसके बाद हम समझते हैं ये है वैक्सन कंपनी का। वैक्सन कंपनी जो है ये उसका ब्रांड है। इसके अलावा आपको 2 मेडिसिन और लेना है। लेमिना, इसका मदर टिंचर फॉर्म लेना है। दूसरा आपको लेना है पोथोज फोर्टिडस, इसका भी मदर टिंचर फॉर्म लेना है। दोनों मेडिसिन्स को आप आधे क्वांटिटी में एक 40 या 50 ml की बोतल में मिक्स कर लीजिएगा। इसके अंदर आपको कुछ भी नहीं मिक्स करना है, केवल 2 मेडिसिन ही लेना है, इस बात को याद रखें। बोतल बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए। स्टील की बोतल आप अवॉइड करें। प्लास्टिक का बोतल या कांच की बोतल अगर आप लें तो ज़्यादा बेटर होगा। अगर कांच की मिल जाती है तो सबसे बेस्ट है, ठीक है। ये चीज़ आपको करनी है। इसमें आपको करना क्या है, 20 से 30 बूंदें आधे कप पानी में, नॉर्मल पानी हो, ठंडा भी नहीं होना चाहिए, गर्म भी नहीं होना चाहिए ज़्यादा, नॉर्मल पानी में 20 से 30 ड्रॉप्स सुबह, दोपहर एंड शाम को। जो लोग दोपहर नहीं ले सकते हैं वो सुबह एंड शाम को लें, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे और पेशेंट बहुत जल्दी ठीक भी होगा। बहुत अच्छे और कमाल के रिजल्ट्स इस मेडिसिन के आपको मिलेंगे। इसके साथ में आप एक मेडिसिन और है जिसे आप वीकली लेंगे, हिस्टामिनम। हिस्टामिनम एक ऐसा मेडिसिन है जो बहुत ही कमाल के रिजल्ट्स हैं और आपकी एलर्जी, किसी भी प्रकार की एलर्जी, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। बहुत जल्दी आप इसे ठीक कर सकते हैं। तो हिस्टामिनम आपको लेनी है 200 पोटेंशी में वीकली एक बार, यानी कि जैसे डायरेक्ट हमने आज टंग पर लिया, उसके 7 दिन बाद फिर से हम लेंगे, 7 दिन बाद हम फिर से लेंगे, 7 दिन बाद हम फिर से लेंगे। 200 पोटेंशी में लेनी है और ये मेडिसिन आपको कम से कम 2 से 3 महीने तक चलानी है। सारी दवाइयाँ आप देखेंगे एलर्जी और आपकी जो एलर्जिक राइनाइटिस की समस्या है बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप प्रिवेंशन करते हैं तो प्रिवेंशन में देखिए जो कारण है उसको हटा दीजिएगा। एलर्जेंस हैं उस एलर्जन से दूर रहिए, बचने की कोशिश कीजिए। जहाँ भी आपको जाने से प्रॉब्लम है उसे थोड़ा अवॉइड कीजिएगा, या कुछ जैसे कि हम धूल मिट्टी कड़ में जा रहे हैं तो फेस कवर करके जाइएगा। इस तरह के प्रिवेंशन आपको करने पड़ेंगे। या घर में अगर कोई पेट्स वगैरह हैं या फिर प्लांट्स जो पॉलेंस वगैरह हैं उनसे थोड़ा सा अवॉइड करें, उनको थोड़ा बचें उनसे, तो आपकी एलर्जी कभी भी आपको रिपीट नहीं आएगी और आप हमेशा के लिए ठीक हो सकते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें, कुछ पूछना चाहे तो कमेंट करें। अगर आपको लगता है हमें सपोर्ट करना चाहिए तो हमारे चैनल को लाल बटन दबाकर जरूर सपोर्ट करें। हमारे नए चैनल की लिंक हमने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, अगर आप हमें वहां पर भी फॉलो कर सकते हैं तो फॉलो करें, सपोर्ट करें और अच्छी अच्छी जानकारी देखते रहें, पाते रहें। नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे।